पहाड़ों पर थी वह आसपास उड़ती पानी नी छोड़ो धोधना वहन उद्भवतु संगी

50 फुट की ऊंचाई थी बहतो सीता वाटरफॉल सहलाणियों रे आकर्षित रहो छे बहुत ही अच्छा बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ हम तो रेनी सीजन में आए तो यहाँ पर बारिश भी हो रही है और ये वे, वेदर भी बहुत अच्छा है तो सब मिला के बहुत अच्छा लग रहा है एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है यहां देखने है वाटरफॉल मुझे सबसे अच्छा लग रहा है जो ये मतलब जो पानी जो इतना बहुत अच्छा है है हाँ। है वो वो जो फीलिंग फीलिंग ना बहुत अच्छा। बहुत फ्रेश आ हाँ। हाँ। अच्छा सीन नजर आ रहा है वाटर का जो ये फॉगिंग है बहुत ही शानदार देखने का व्यू का नज़ारा मिल रहा है हम लोग को बहुत ही शानदार नजारा देखने को मिल रहा है हम लोग को लग रहा है कि बार बार यहाँ पे आए और इतना बारिश हुआ कल रांची में पूरा रांची में कि वाटर का भी जो पानी का बहाव बहाव है बहुत तेजी से हो रहा है સીતા વોટરફોલ ઝારખંડના મુખ્ય પ્રવાસન સ્થળોમાંથી એક છે જેનું કનેક્શન સીતા માતા સાથે જોડાયેલું છે સીતા માતાએ વનવાસ સમય રામ અને લક્ષ્મણ સાથે અહીં કેટલાક દિવસો વિતાવ્યા હતા ત્યારથી આ ધોધનું નામ સીતા પડ્યું છે ચોમાસાની સીઝનમાં આ ધોધ સોડે કડાએ ખીલી ઉઠે છે ખડખડ વહેતું પાણી લોકોને આકર્ષે છે આ જ કારણ છે કે ન માત્ર ઝારખંડ પણ આસપાસના રાજ્યોમાંથી પણ લોકો અહીં મુલાકાત લે છે ये अद्भुत दृश्य है ये दृश्य देखने के लिए हम लोगों को कभी शिमला जाना पड़ता है कभी कहीं जाना पड़ता है और ये घर के बगल में हमारे तीन तीन चार चार फॉल हैं बस बस दिक्कत ये है कि बस बारिश के दिनों में ही हम यहाँ आ सकते हैं इतना पानी हमें बारिश में देखने को मिलता है चाहे दसम हो चाहे हो चाहे जोना हो हर साल हम लोग दोनों तीनों फॉल कोशिश करते हैं कि बारिश के समय में जरूर घूम लें अच्छा लग रहा है बहुत ही अच्छा लग रहा है एकदम जाने का मन ही नहीं कर रहा है वापस बहुत सुंदर बहुत ही सुंदर अद्भुत नज़र ही नहीं हट रही है यहाँ से एकदम भी સહેલાણીઓનો ધસારો વધતા સ્થાનિક ધંધાર્થીઓને પણ રોજગારી મળી રહી છે લોકોને જાણ થતા જ ધોધનો અદભુત નજારો માણવા માટે ઉમટી રહ્યા છે રિપોર્ટ વીટીવી ન્યૂઝ